إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم سامعين اور برادران اسلام آج سے 1450 سال قبل جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نبی بن کر تشریف لائے تو دنیا کی تمام باطل طاقتوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اسلام کے خلاف اسلامی تعلیمات کے خلاف مسلمانوں کے خلاف کئی طرح سے محاذ چھیڑے کئی طرح سے مخالفتیں کی کبھی اسلام کو نشانہ بنایا کبھی پیغمبر اسلام پر برا بلا کہا پیغمبر اسلام کی شخصیت کو تو برا بلا نہیں کہہ سکے کیونکہ وہ تو صادق امین تھے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی بنائے جانے کے بعد آپ پر الگ سے الزامات لگائے کسی نے کہا ساحر ہے کسی نے کہا جادوگر ہے کسی نے کہا دنیا کو توڑنے والا ہے اسی طرح صحابہ کرام کو بھی کفار مکہ نے اور مختلف ادیان باطلہ نے بہت طریقوں سے تکلیف دینے کی کوشش کی اور یہ سلسلہ اب تک بھی چلا رہا ہے قرآن کریم اللہ رب العالمین نے فرمایا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون ولو کرہ المشرکون یہ کفار چاہتے ہیں کہ اسلام کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں اللہ تعالیٰ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں جبکہ اللہ رب العالمین اسلام کے نور کو پوری دنیا میں پھیلا کر رہے گا اور پھیل بھی چکا ہے اسلام کا نور مشرق و مغرب شمال و جنوب سمندر آبادی دریا ہوائیں آسمان تمام جگہ پھیل چکا ہے دنیا کا کون سا ایسا خطہ ہے جہاں پر اسلام نہ ہو دنیا کا ایسا کون سا ملک اور کون سی ایسی جگہ ہے جہاں پر اسلام کے ماننے والے نہ ہوں محترم سامعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بلا کہنے والے وہ شروع سے چلے آ رہے ہیں اور خود اہل رسالت میں خود کچھ لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بلا کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف گالیاں دیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مختلف الزامات لگائے یاد رکھیے جن جن لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہا ہے آپ کو گالیاں دی ہیں آپ کی مخالفت کی ہے اور آپ کو برا بھلا کہا ہے وہ دو طرح کے لوگ ہیں سب سے پہلے کفار جو غیر مسلم ادیان باطلہ کے ماننے والے جن کا اللہ پر ایمان نہیں تھا انہوں نے مختلف اغراض مقاصد کی خاطر کسی نے بغض و عناد کی خاطر کسی نے سرکشی کی خاطر کسی نے اپنی ذاتی مفادات کی خاطر کسی نے دنیا والوں سے عہدیداروں سے حکومتوں سے پیسہ لے کر نوکری کی خاطر مختلف طریقوں سے اسلام کے خلاف مخالفت کی پیغمبر اسلام کو برا بلا کہا رسول اللہ کو گالی دی صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے وہ تھے کچھ ایسے بھی لوگ آئے عہد رسالت ہی میں کچھ ایسے بھی لوگ تھے جو مسلمان تو ہوئے اسلام میں بھی داخل ہوئے لیکن انہوں نے رسول اللہ کو برا بلا کہا صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم الزامات لگائے دونوں طرح کی مثالیں ہمیں تاریخ اسلام میں ملتی ہیں اور اللہ رب العالمین نے ان دونوں طرح کے لوگوں کو ایسے ایسے عذابات چکھائے کہ رہتی قیامت تک کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا وہ تازیانہ عبرت بن کے رہتی دنیا تک کے لیے سب سے پہلے ہم جانتے ہیں کہ کفار مکہ میں سے یا کفار میں سے مکی ہو یا مدنی ہو کفار میں سے کن کن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برا بلا کہا تھا ان کا انجام کیا ہوا محترم سامعین ابو لہب کا بیٹا عتیبہ ابو لہب تو کفار مکہ کا مشہور سردار اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سخت مخالف تو اس کا بیٹا بھی ویسے ہی تھا تو اس نے بھی ایک مرتبہ سفر کا شام کا سفر کر رہا تھا باپ بیٹے جب ابو لہب اپنے بیٹے عتیبہ کے ساتھ شام کا سفر کر رہے تھے تو عتیبہ نے اپنے باپ سے کہا کل آتین محمد ثم لاؤذینہ فی ربہ میں ابھی محمد کے پاس جا کر آتا ہوں اور محمد کے رب کے خلاف برا بلا کہہ کر آتا ہوں نعوذ باللہ
चुनाच अल्लाह के रसूल के पास आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको बुरा भला कहा, आपके दीन का इनकार किया और जो है आपको सख्त और सुस्त कहा। जब वो वापस जाने लगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर बद्दुआ की, अल्लाहुम्मा सल्लित अलैहि कल्बा मिन किलाबिक, अल्लाह ताला तेरे कुत्तों में से, तेरे कुत्तों की मखलूक में से किसी एक कुत्ते को उस पर मुसल्लत कर दे। यह हदीस उस्मान बिन उरवा बिन जुबैर की रिवायत से इमाम बैहकी रहमतुल्लाह अलैह की दलाइल नुबुव्वा में और इमाम अबू रबी अस्फहानी ने भी अपनी किताब में जिक्र किए हैं। तो चुनाचे आता है कि बाप बेटे जब शाम को गए तो अबू लहब को इत्मीनान यकीन हो चुका था कि मोहम्मद ने मेरे बेटे पर जो बद्दुआ की है वो ज़रूर असर होगी। उसने अपने साथियों से कहा, इन्नी ला आमनु अला इब्नी मिन दावती मोहम्मद, मोहम्मद ने मेरे जो बेटे पर बद्दुआ की है मुझे इस पर इत्मीनान नहीं, वो होकर रहेगी। चुनाचे वो जो शाम में उतरे, क़ियाम किए, पड़ाव डाले, तो उसने अपने साथियों को बुलाया और अपने बच्चे की हिफाजत करने के लिए बहुत से इकदाम किए। लेकिन अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि एक शेर आया और अल्लाह ताला के हुक्म से तमाम मजमे में से सिर्फ और सिर्फ उतैबा को हटा करके उतैबा को हलाक कर दिया, चीर फाड़ के उसको ख़त्म कर दिया। यह रहा अल्लाह ताला का इंतकाम उन लोगों के लिए है जो अहदे रिसालत ही में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वबला कहते थे। मदनी ज़िंदगी में काब बिन अशरफ, ये यहूदियों का एक बहुत बड़ा सरदार था, सही बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, वो तो रसूलुल्लाह को बहुत बुरा भला कहा करता था। एक मरतबा आपने कहा, मन लि काब बिन अशरफ, काब बिन अशरफ को कौन सबक सिखा सकता है, कौन उसे, फ़इन्नहु क़द आज़ल्लाहु व रसूलहु, इस ज़ालिम ने अल्लाह उसके रसूल को बुरा भला कहा है। तो मोहम्मद बिन अशरफ फरमाया, अतुहिब्बुनी या रसूल अल्लाह अन अक़तुलहु, अल्लाह के रसूल क्या आप चाहते हैं कि मैं उसे कत्ल कर दूँ। आपने कहा कि नाम। तो मोहम्मद बिन मसलमा जो गए उसको उसके खिले में जो है ख़त्म कर दिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहद रिसालत ही में बहुत से दुश्मनान इस्लाम को शाती में शत में रसूल की सजा सुना चुका था। अली बिन अबी तालिब के दौर खिलाफत में वैसे अभी अली बिन अबी तालिब के साथ भी ऐसे हुआ। अली बिन अबी तालिब फरमाते हैं कि अहद रिसालत में ऐसा हुआ कि एक यहूदी औरत थी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत बुरा भला कहती थी, बहुत गालियां दिया करती थी। तो एक आदमी ने उसे जो है ऐसे गला दबाया कि उसकी मौत ही हो गई। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फअबतला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दमहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके दम, उसके खून को माफ़ कर दिया, यानी उस औरत के खातिर को माफ़ कर दिया। अबू दाऊद की रिवायत है, शेख अल्बानी ने इस हदीस को इरवाउल अल में सही भी करार दिया है। तो मोहतरम सामीन, जिन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहद रिसालत में बुरा भला कहा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तमाम को सजाएं भी सुनाई और सजाएं भी दी और खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत सौ को सजा भी सुनाई है। फिर मोहतरम सामीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहने का सिलसिला, गालियों का सिलसिला नऊज़ बिल्लाह, तानो तशरी के सिलसिला नऊज़ बिल्लाह, यह अहद रिसालत से मुसलसल चला रहा है। हम तारीख इस्लाम पढ़ते हैं तो मुख्तलिफ मुहदीसीन किराम ने, मुख्तलिफ मुफस्सिरीन किराम ने अपने अपने ज़माने के वाक़ियात में जिक्र किया है। हाफिज़ इब्न हजर रहिमहुल्लाह अपनी किताब अद्दरुस मोहम्मद, देखो तुमने अभी मोहम्मद पर जो गलत कलाम किया ना, तारा तशरी की ना, इसका सबब है। तो उसने कहा कि नहीं, ये तो मेरा कुत्ता वफादार कुत्ता है, इसने सोचा कि मैं इसकी तरफ इशारा कर रहा हूं तो मुझे पर हमलावर हो गया है।
फिर जब उसका इंतकाल हुआ, उसकी मौत हुई, जब उसको दफन किया गया, तो अगले दिन देखा गया कि जमीन ने उसको उठाकर बाहर डाल दिया, बाहर फेंक दिया है। उसके कौमों ने समझा कि मोहम्मद के साथियों का काम है।
इस्लाम दिरहम और दीनार के जरिए से, डॉलर के जरिए से, दुनियावी शोहरत के जरिए से बहुत सों को खरीद कर भी इस्लाम के खिलाफ काम कराया करते हैं। मोहतरम सामीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शख्सियत ऐसे हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शख्सियत को दुश्मनान इस्लाम ने कितने ही रंग देना चाहे, कैसे भी मतऊन करार देना चाहे, आपकी शख्सियत पर कैसे ही इल्ज़ाम लगाए, लेकिन वो नाकाम ही हुए। हमने तारीख में पढ़ा है कि जिन जिन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शख्सियत पर बेहुदा इल्ज़ाम लगाए थे, एक बड़ी तादाद उनमें से मुसलमान भी हो गई, एक बड़ी तादाद उनमें से मुसलमान भी हो गई, साबिकीन में से भी और असर हाजिर के लोगों में से भी। यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को पढ़ना, आपकी सीरत को पढ़ना इंसान के लिए, भले वो गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, एक बरकत का बायस है। उससे निगाहें खुलती हैं, वो ये सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि जिस शख्स के खिलाफ मैं लिख रहा हूँ, जिस शख्स के खिलाफ मैं कह रहा हूँ, जिस शख्स के खिलाफ मैं जहर उगल रहा हूँ, हरजा सराई कर रहा हूँ, उसकी शख्सियत इतनी मुनव्वर है, इतनी अच्छी है, इतनी ऊंची है, इतनी आला वर्फा है। तो यकीनन एक और बात मोहतरम सामीन, दुश्मनान इस्लाम ने इस्लाम के खिलाफ जो जो काम किए, खुसूसियत से पैगंबर इस्लाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जो जो तानो तशनी किए, गाली गलौज किए, आप पर नाजिबा इल्जाम लगाए, नतीजा ये हुआ कि जहां उनमें से एक बहुत बड़ी अक्सरियत खुद मुसलमान हो गई, वहीं पर दुनिया वालों ने इस्लाम का मुताला करना सोचा, इस्लाम का मुताला करना शुरू किया। दुनिया वालों ने देखा कि मोहम्मद की शख्सियत को नशाना बनाया जा रहा है, मोहम्मद की शख्सियत पर ताने कसे जा रहे हैं, चलो इस्लाम पढ़कर देखें। बहुत सोने इस्लाम को पढ़ना चाहा और पढ़ा, और हलका बगोश इस्लाम हो गए, मुसलमान हो गए। की सच्ची तस्वीर हमें हर जमाने में नजर आती है, हर जमाने में हमें नजर आती है। मोहतरम सामीन, ये दुश्मनान इस्लाम भले वो यहूदी हों या ईसाई हों या बुत परस्त हों या आतिश परस्त हों या इस्लाम के अलावा किसी भी मजहब के मानने वाले हों या मुर्शिद हो बेदियन हो किसी मजहब के ना मानने वाले हों, वो जब इस्लाम के खिलाफ ताना कसते हैं, रसूलुल्लाह की शख्सियत पर इल्जाम लगाते हैं, उसके असबाब क्या हैं, वो क्या वजूहात हैं, वो क्या असबाब हैं कि वो इस्लाम के खिलाफ कहते हैं, रसूलुल्लाह के खिलाफ कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह को गाली देते रसूलुल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमने जब बड़े बड़े उलमा की बातें पढ़ी तो पता चला कि इसके बहुत से असबाब हैं। एक बड़ा सबब यह है कि इस्लाम की नशोनुमा और इस्लाम की तेज रफ्तार तरक्की और दुनिया में इस्लाम का तेजी से फैलना, ये दुश्मनान इस्लाम को एक आंख नहीं भाता है, दुश्मनान इस्लाम को एक आंख नहीं भाता है। दुश्मनान इस्लाम देखते हैं कि इस्लाम दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, इस्लाम उनके घरों में दाखिल हो चुका है, इस्लाम मुखालिफिन के मरकजों में, उनके किलों में, उनके दीवानों में, उनके ऐवानों में दाखिल हो चुका है। वो किले जहां पर बैठकर वो इस्लाम के खिलाफ मंसूबे बनाया करते थे, वो मेज वो कुर्सियां जिस पर बैठकर इस्लाम के खिलाफ मंसूबे बनाया करते थे, उसी चार दीवारी में बहुत से लोग कलिमा गो हो गए हैं। ये चीजें दुश्मन इस्लाम एक आंख नहीं भाती है, इसीलिए वो चाहते हैं कि दुनिया वालों को इस्लाम से मुतनफिर किया जाए। उसके लिए सबसे पहला हरबा पैगंबर इस्लाम पर हमले किए जाएं। एक और सबब मोहतरम सामीन, बहुत से दुश्मनान इस्लाम वो अच्छी तरह जानते हैं कि इस्लाम ही सच्चा मजहब है, इस्लाम ही हकीकी मजहब है, लेकिन अपनी सरदारी, अपना ओहदा, अपनी दौलत, अपनी चमक दमक, दुनिया की चमक दमक, ये उन्हें इस्लाम कबूल करने नहीं दिया करती है। इस वजह से भी वो इस्लाम के खिलाफ कहते रहते हैं। अबू जहल कहा करता था कि मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि मोहम्मद वो सच्चा नबी है, और मैं ये भी अच्छी तरह जानता हूँ कि जिस दीन पर हम लोग चल रहे हैं बुतपरस्ती, वो बातिल दीन है। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि इस्लाम ही सच्चा मजहब है, लेकिन अगर मैं इस्लाम कबूल कर लूँ तो मेरा यहूदा, ये मेरी सरदारी सारी छिन जाएगी। अबू जहल अच्छी तरह जानता था। आज दुश्मनान इस्लाम है वो अच्छी तरह जानते कि इस्लाम ही सच्चा मजहब है, इस्लाम ही हकीकी मजहब है, इस्लाम की तालीमात ही सबसे अव्वल है, लेकिन उनका ओहदा, उनकी रियासत, उनकी सरदारी, उनका दुनिया में बड़पन, ये चीजें उन्हें इस्लाम मुखालफत पर उभारा करता है। एक और सबब मोहतरम सामीन, दुनिया वाले इस्लामी तालीमात से मुस्तफीद नहीं हुए हैं, इस्लामी तालीमात से वो गाफिल हैं, उनके सामने इस्लाम की जो तस्वीर पेश की गई है वो गलत तस्वीर पेश की गई है, वो इस्लाम को नहीं जानते, वो इस्लाम को, सही इस्लाम को नहीं जानते हैं। बस दुश्मनान इस्लाम ने, खुद दुश्मनान इस्लाम को इस्लाम की गलत तस्वीर, गलत तस्वीर पेश की है, नतीजे में वो इस्लाम को गलत तस्वीर क्या करते हैं। और दुनिया का एक कायदा है, उसूल है कि अन्नासु अदाउ लिमा जहिलू, लोग जिस चीज को नहीं जानते हैं उसके दुश्मन होंगे ही।
लोगों के सामने जो चीज जैसे पेश की जाती है वो उसको वैसे ही मानेंगे, उसको वैसे कबूल किया करेंगे। एक वजह यह भी हुआ करती है कि दुश्मनान इस्लाम के सामने इस्लाम की मोहतरम सामे, इनका हल क्या है? किसी भी चीज को अर्ज कर देना, पेश कर देना, हालात को हालात की अक्कासी करना बहुत आसान हुआ करता है कि दुनिया में ऐसा हो रहा है, इसके अस्बाब ये हैं, ये बहुत आसान है। हल क्या है इसका, इसका इलाज कैसे हो? याद रखें, इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह ने सही मुस्लिम के अंदर एक हदीस पेश किया, दीन और नसीहा लिल्लाह वली किताबी वली रसूलिही, रसूलुल्लाह के लिए भी खैरखाही। इमाम नवी रहमतुल्लाह इस हदीस की शर्म में फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह के हक में खैरखाही कैसे होगी कि आप पर ईमान लाना, आपकी खूबियों को दुनिया में फैलाना और आपकी मदद करना, रसूलुल्लाह की तायद करना, रसूलुल्लाह का दिफा करना, लोगों को रसूलुल्लाह की तालीमात फैलाना, यह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से नसीहत का मामला है। मोहतरम साहब, हम मुसलमान हैं, बहैसियत मुसलमान, भले वो आलिम हो कि ना हो, बहैसियत मुसलमान हमारा फर्ज बनता है कि हम दुनिया वालों के सामने इस्लाम की सही शबीह, इस्लाम की सही इमेज, इस्लाम की सही तस्वीर पेश करें, दुनिया वालों के सामने इस्लाम का तारुफ कराएं, इस्लामी तालीमात का तारुफ कराएं, इस्लामी तालीमात खूबियां दुनिया वालों के सामने गिनाएं। दुनिया में जब कोई हंगामा होता है, फितना होता है, वबा फैलती है, इंसानियत मुसीबत में आती है, इस्लाम में उसका हल मौजूद है, इस्लाम में उसका हल मौजूद है। दुनिया वालों के सामने इस्लामी तालीमात का प्रचार किया जाए, इस्लाम की खूबियों को फैलाया जाए, दुनिया में आने वाली मुसीबतों का इलाज कुरान और हदीस की शक्ल में दुनिया वालों के सामने पेश किया जाए और बताया जाए कि हकीकी मजहबी इस्लाम है, यह मुसलमानों के लिए वाजिब है। खुसूसियत से वो लोग जो अहले इल्म कहलाते हैं, वो तलबा हों के उलमा, जो मिंबर मेहराब के मिंबर मेहराब की जीनत हुआ करते हैं, जो अवामुल नास में कुछ कहने के काबिल हुआ करते हैं, उन पर यह फर्ज हुआ करता है कि खुसूसियत से इन हालात के अंदर जब जब इस्लाम पर, पैगंबर इस्लाम पर, इस्लामी तालीमात पर तानो तशरी की जाती है, उलमा पर यह वाजिब हुआ करता है कि इनका दिफा अच्छे तरीके से क्या करें। याद रखें, इस्लाम के खिलाफ जो भी लोग करते हैं या कहते हैं, तानो तशरी करते हैं, उन्हें गाली देने से, उन्हें बुरा भला कहने से कुछ होने वाला नहीं है, उसका सही अलिया हुआ करता है इदफा बिल्लती ही अहसन। हम इस्लामी तालीमात को अच्छे अंदाज से पेश करें, इस्लामी तालीमात को अच्छे अंदाज से पेश करने की कोशिश की दुनिया वालों के सामने। 2007 की बात है, चूंकि जब इसी स्वीडन के आदमी ने, इसी खाके बनाने वाले इंसान ने रसूलुल्लाह के खिलाफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाके बनवाए थे, हमने देखा कि अरब ममालिक के अंदर बहुत अच्छे अंदाज से, बहुत ही हकीमाना अंदाज से इसका दिफा किया गया, नबी इस्लाम का तारुफ पेश किया गया, रसूलुल्लाह की खसूसियात पेश की गई, मुख्तलिफ मसाइल के हल के तौर पर इस्लामी तालीमात को पेश किया गया। नतीजा ये हुआ कि खुद बहुत से दुश्मनान इस्लाम वो मुसलमान हो गए, और बहुत से दुश्मनान इस्लाम वो कुछ कहने से रुक गए, खामोश हो गए, उनकी ज़बानें गंद हो गई जब उन्हें पता चला कि इस्लाम ये है, इस्लामी तालीमात ये हैं। दुनिया जब किसी भी चीज़ से गाफिल हुआ करती है, उसके खिलाफ वो कुछ भी कहने के लिए आमदा हो जाया करती है, लेकिन जब उसके सामने हकायक पेश किए जाएँ, हकीकतें पेश की जाएँ, सही तस्वीर पेश की जाए, वो गलत करने से बाज आ जाया करते हैं, या अकलमंद लोगों की अलामत हुआ करती है। मक्की दौर की बात है कि मक्का में जो भी नया शख्स आया करता था, कुफार मक्का पकड़ कर कहा करते थे, देखो मक्के में सबसे मिलो, सबसे बात करो, लेकिन मोहम्मद नाम एक शख्स से उसे मत मिलो, उसे बात मत करो, वो नऊज़ बिल्लाह दीवाना है, पागल है, इस तरह की बातें वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से हर
नववारिस के ताल्लुक से, हर नववारिस से हर आने वाले नए शख्स से कहा करते थे, वो अपने मकसद में कामयाब भी रहे। तुफैल बिन आम्र दौसी एक शायर थे, अकलमंद इंसान थे, कबीले दौस के सरदार थे। जब वो भी आए तब भी उनसे यही कहा गया कि आप मोहम्मद से मत मिलो, मोहम्मद की बातें मत सुनो, वो पागल है नऊज बिल्ला, जादू भरे नऊज बिल्ला। वो भी कई दिन तक ऐसे ही रहे। काबतुल्लाह में जब जाते तो कानों में रुइया रख लिया करते थे, लेकिन उन्होंने सोचा कि मैं अकलमंद हूँ, शायर हूँ, मोहम्मद की बातें सुनता हूँ, सुने अगर बातें अच्छी हो तो मान लेंगे वरना छोड़ देंगे। वो रसूलल्लाह के पास गए, अपना तारुफ कराया, इस्लाम की तालीमा सुनी, मुसलमान हो गए, अपने कबीले दोस्त को गए, इस्लाम की तबलीग रसूल शाह की, 200 से जायद लोग तुफैल बिन आम्र दौसी के महल से इस्लाम में दाखिल हुए। मशहूर सहाबी रसूल अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी उन्हीं की कोशिश इस्लाम में इस्लाम लाए थे। तो मोहतरम सामीन, दुश्मनान इस्लाम के सामने, गैर मुस्लिमों के सामने इस्लाम का सही तारुफ कराना यह हमारा फर्ज हुआ करता है। तो हमने देखा 2007 में जब ये हालात पेश आए थे तो अरब ममालिक ने बहुत अच्छा दिफा किया था, इसका दुरूस पेश किए, मुहादरात पेश किए, जामे इस्लामी मदीना मुनव्वरा के अंदर सुबह शाम ही दुरूस हुआ करते थे, सड़कों पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताईद में आपकी तालीमात को पेश किया गया, टीवी पर पेश किए गए। हमने सुना कि बहुत से लोग इस्लाम में दाखिल हो गए थे। ये काम आज हम भी करके दिखाएं। फिर इसी तरह मोहतरम सामीन हमारा फर्ज बनता है कि इन हालात में जिन जिन गैर मुस्लिम से हमारे ताल्लुकात हैं, हमारे साथ काम करने वाले, हमारे पड़ोसी या हमारे माँ प्यार काम करने वाले नौकर चाकर, फिर इसी तरह हमारे इलाके के जो सरदार किस्म के लोग हुआ करते हैं, जो खायद किस्म के, सियासतदान किस्म के, जिम्मेदार किस्म के लोग हुआ करते हैं, ऐसे मौके पर इस्लामी तालीमात उनके सामने रखें, वो मुख्तसर सा इस्लाम का तारुफ, पैगम्बर इस्लाम का तारुफ उनके सामने रख कर देखें उनके दिल कैसे पिघलते हैं, देखें उनके दिल कैसे पिघला करते हैं। तो मोहतरम सामीन, ये दुनिया वक्तन फ़वक्तन इसमें फितने आते रहा करते हैं, और बास फितने इस्लाम के हक़ में बसा औक़ात मुफीद भी हुआ करते हैं। इससे दुनिया वालों की आँखें खुलती हैं, दुश्मनान इस्लाम की आँखें खुलती हैं, दुश्मनान इस्लाम इस्लाम में दाखिल हुआ करते हैं। लेकिन भाई से तो मुसलमान हमारा फ़र्ज़ हुआ करता है कि हम इल्मी अंदाज से अल्लाह रब्बुल आलमीन जितने भी दुश्मनान इस्लाम हैं उनके हक में हिदायत को लिख दे, और उनके शर से अल्लाह ताला को दुनिया की इंसान की हिफाज़त फरमाए। बारकल्लाह बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीह मिन अल आयाति व ज़िक्र हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन बर्रऊफ रहीम व रब्बुन हलीम। الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا ما بعد। محترم سامعین آج جمعہ کا دن ہے, ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ جمعہ کا دن تمام ایام میں سب سے افضل دن ہے। اس جمعہ کے دن کے تعلق سے مسلمان خصوصی اہتمام کرنا چاہیے عبادات کے لیے, और जुमे के पूरे आदाब का पास लिहाज करना यह हर मुसलमान के लिए वाजिब है। सबसे पहला ये कि हम जिस जगह नमाज पढ़ने के लिए जा रहे हैं, जुमा पढ़ने के लिए जा रहे हैं, वक्त पर आएँ। ताखिर से नमाज को आना एक बहुत बड़ी गलत बात हुआ करती है। ताखिर से आने वाले के लिए अल्लाह ताला की रहमत के फरिश्तों के दफ्तर में रजिस्टर में कोई जगह नहीं हुआ करती। एक और बात मोहतरम सामिन, हम ये देखा करते हैं कि हमारे बहुत से साथी वो ताखिर से आते हैं और आकर दो रकात नमाज पढ़े बगैर ऐसे बैठ जाया करते हैं, ये बहुत बड़ी गलत बात है। रसूलुल्लाह ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम اذا دخل احدكم المسجد والامام يخطب فلا يجلس حتى يصلي ركعتين। जब तुम मस्जिद में दाखिल हो, खतीब खुतबा भी दे रहा हो, दो रकात नमाज पढ़े बगैर हरगिज मत बैठो, ये वाजिबी हुक्म है। ये तो तहियतुल मस्जिद हर हाल में वाजिब है, यहां तक ये दौरान खुतबा भी वाजिब है, और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस सहाबा करम उठाकर नमाज पढ़ाया करते थे। सही बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा जुमा दे रहे थे, सुलैक अल गफ्फानी साहबी आए और आकर ऐसे ही बैठ गए। आपने पूछा सल्ली रकअतैन, तुमने दो रकअत नमाज पढ़ी? उन्होंने कहा कि नहीं, कुम फसल्ली रकअतैन, खड़े हो जाओ और दो रकअत नमाज पढ़कर बैठो। आपने उन्हें खड़ा कर दोबारा नमाज पढ़ने के लिए कहा।
एक और बात मोहतरम साहब, हमने ये भी देखा कि बाज़ लोग ताखिर से आते जरूर हैं, उनकी ख्वाहिश होते सबसे आगे आए। ورحمكم الله اوصيكم نفسي بتقوى الله ان الله يأمر بالعدل والقربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون